माचू पिच्चू पेरू। माचू पिच्चू का अर्थ है पुरानी चोटी। माचू पिच्चू दक्षिण अमेरिका देश पेरू में स्थित है, जो इंका सभ्यता से जुड़ा हुआ एक ऐतिहासिक स्थल है। यह खूबसूरत जगह समुद्र तल से 2430 मीटर की ऊंचाई पर अरुबाम्बा घाटी के ऊपर एक पहाड़ी पर स्थित है। माचू पिच्चू भव्य मनोरम दृश्य और अविश्वसनीय इतिहास को समेटे हुए एक बेहद ही खूबसूरत जगह है। माचू पिच्चू को इंकाओं का खोया शहर नाम से भी जाना जाता है, जिसे 100 साल पहले खोजा गया था। यह जगह इतिहास प्रेमियों और प्राकृतिक पर्यटकों के लिए बेस्ट है।